अलबत्ता अगर तू शरी उजर आ जाए, तू बीमार हो जाए, तेरी हिम्मत साथ छोड़ देवे, तू रोजा ना रख सके, अगर तू सफर अंदर होवे, तेरे सफर दी मुश्किलात इस कदर ज्यादा ने भाई तू रोजा ना रख सके, तेरे ते कोई पाबंदी नहीं, तेरे इस्लाम ने इजाजत दीती है। इस्लाम एक एतदाल पसंद दीन है, अपने मानने वाले ते मुश्किल पैदा नहीं करता। हाँ अगर तेरे कोई शरी उजर है तू रोजा छोड़ दे, लेकिन अगर तेरे कोई शरी उधर मौजूद कोई नहीं तू रोजा नहीं छोड़ सकता। और अगर कोई बंदा सुबह खाना खाए फिर शाम को खाए ये कहे कि मेरा रोजा नहीं नहीं नहीं, शरीयत ने ये बात कही है कि लोगों रोजा है, तेरे कान का भी रोजा है, तू गंदी बातें ना सुनेगा, ना तू जनाबे आली गाने सुनेगा, ना मुसीकी सुनेगा, गंद ना सुनेगा, और तेरी जुबान का भी रोजा है, ना गंद कहेगा, ना गंद बोलेगा, ना कोई गलत बात कहेगा। हर चीज का रोजा है, तेरे कन्ना का भी रोजा है, तेरे जिस्म का भी रोजा है, तेरे जनाबे आली अंग अंग का ढंग ढंग का रोजा है। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरु व नऊजु बिललाहि मिन शुरूरि अनफुसिना وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا
كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون هر قسم دی حمد و ثنا اللہ رب رحمان واسطے ہے جو ہمیشہ تو اکیلا ہے ہمیشہ اکیلا رہے گا ہمیشہ تو زندہ ہے ہمیشہ زندہ رہے گا ہر چیز نو عروج بھی ہے زوال بھی ہے لیکن میرے رب دی ذات نو صرف اور صرف عروج ہے زوال نہیں درود و سلام آمینہ دلال پیکر حسن و جمال ساری کائنات سردار تیرے میرے مرشد پاک عبداللہ دے در یتیم رب دے حبیب جگان دے پیر شیمہ دے ویر بدر منیر حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے او ذات مبارکہ مطہرہ مقدسہ کہ جن دے ذریعے اللہ رب العالمین نے اس کائنات فانی دی رشد و ہدایت دا بندوبست فرمایا ورنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی آمد تو پہلا کائنات دے اندر جہالت رات دے اندھیرے دی مانند چھا چکی سی پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کے رشد و ہدایت دا چراغ جلایا لوگاں تک ہدایت دا پیغام پہنچایا لوگاں نو جنت دے رستے تے چلایا اور جہنم دے رستے تو بچایا اور ہٹایا جناب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں دعا گو ہاں اللہ میری طرف ہو تمام عالم اسلام دی طرف ہو اور تساں احباب دی طرف ہو اپنے آخر الزمان پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزہ پاک تے لا تعداد بے شمار بے حد و حساب درود و سلام دا نزول فرمائے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک اندر فرمایا ہے ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اے ایمان والو مسلمانوں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی امت دے لوگو میں رب اور میرے فرشتے اپنے نبی دے درود پڑھنے ہیں تسی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات پاک دے درود پاک پڑھیا کرو جناب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محترم بھائیو بزرگو عزیز ساتھیو آج رمضان المبارک دا پہلا خطبہ جمعۃ المبارک ہے میں دعا گو ہاں اللہ رمضان المبارک دیاں کڑیاں دی رمضان المبارک دے پل پل دی دینا دی راتا دی اللہ قدر کرن دی توفیق عطا فرمائے اور صحیح معنیاں دے اندر اپنے رب نو پسند آ جائیے اللہ اس طرح دا سانو بنا دے وے قرآن مجید فرقان حمید دا او مقام عالی شان جو میں تساں احباب دے سامنے تلاوت کیتا سورۃ البقرہ ہے اور دوسرا سپارہ ہے اللہ پاک نے اس دے اندر رمضان دا رمضان دے روزیاں دا اور بالخصوص تقوی دا اپنے تو ڈرن دا حکم دیتا ہے یعنی آج دے خطبہ جمعۃ المبارک دا عنوان رمضان اور تقوی ہے اور اگر دیکھیا جائے تو واقعتاً رمضان اور تقوی
یعنی رمضان اور اللہ دا ڈر آپس اندر لازم ملزوم نے، شرط اور مشروط نے، یعنی آپس اندر جڑے ہوئے نے۔ اگر اللہ دا ڈر نہ ہوئے تو بندہ روزہ نہیں رکھدا۔ ویسے تے ہر عمل واسطے ہی اللہ دا ڈر اور تقوی لازمی اور ضروری ہے، لیکن بالخصوص اگر بندے دے دل اندر اللہ دا ڈر نہ ہوئے، اللہ دا خوف نہ ہوئے، بندہ روزہ نہیں رکھدا۔ اور اسی طرح اگر ڈر ہوئے تے پھر بندہ اپنے رب دی رضا دی خاطر رمضان دے روزے رکھدا۔ اسی واسطے اللہ تعالی نے قرآن پاک اندر اس آیت دے آخر تے فرمایا لعلکم تتقون، لوگو رمضان دے روزے میں تواڈے تے فرض کیتے نے تاکہ تسی متقی بن جاؤ، تواڈے دل اندر اللہ دا تقوی پیدا ہو جائے، ڈر پیدا ہو جائے۔ تو اللہ تعالی نے قرآن پاک اندر فرمایا، اللہ فرماندے نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، فرمایا یا ایھا الذین آمنو کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایام معدودات فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر وعلی الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین فمن تطوع خیرا فهو خیر اللہ وان تصوموا خیر لکم ان کنتم تعلمون۔ اللہ پاک نے فرمایا اے ایمان والو، ایمان والوں اللہ پاک نے مخاطب فرمایا یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان دے دعوے دارو، اے ایمان والو، اے اپنے آپ نو مسلمان کہلوان والو، اے اپنے آپ نو مومن کہلوان والو، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو تواڈے تے رمضان دے روزے فرض کر دیتے گئے نے، کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ فرمایا تواڈے تے رمضان دے روزے فرض کر دیتے گئے نے، جویں تو جویں تواڈے تو پہلاں لوگاں دے تے رمضان دے روزے فرض سن۔ کسے یعنی رمضان دے روزے تواڈے تے فرض کیتے گئے نے تے تواڈے تو پہلے لوگاں تے بھی فرض کیتے گئے سن۔ ہاں البتہ تعداد دے اندر فرق ہوندا رہیا، ہاں البتہ ٹائم دے اندر فرق ہوندا رہیا، شریعتاں مختلف ہون دے نال نال مسائل مختلف ہوندے رہنے۔ روزیاں دی تعداد اندر فرق ہو سکدا ہے، روزیاں دے جناب علی افطاری تے سحری دے ٹائم دا فرق ہو سکدا ہے، لیکن فرمایا روزے ہے ہر امت تے فرض جان، صرف تواڈے تے فرض نہیں بلکہ تواڈے تو پہلا جڑیاں امتاں گزریاں، جڑے نبی گزرے نے، انہاں تے بھی روزے فرض سن۔ یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، ایتھوں اے وی پتہ چلیا بھی جڑا بھی عمل ہے، جڑا بھی عمل ہے اودے واسطے ایمان شرط ہے، جیڑا بھی عمل ہے اودے واسطے ایمان شرط ہے۔ اگر بندہ زکات دےوے ایمان نہ ہووے تے زکات قبول نہیں، اگر بندہ روزے رکھے پر ایمان نہ ہووے تے یہ روزے کیڑے کام دے نے۔ عیسائی یہ مثال دے طور تے بندہ مومن نہیں، ایمان والا نہیں، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی شریعت نو نہیں مندا تے روزے رہ مہینہ رکھن دی بجائے سارا سال رکھے پیا کیڑے کام نے، جدوں ایمان نہیں تے روزے نہیں، جے ایمان نہیں تے صدقہ نہیں، جے ایمان نہیں تے زکات نہیں، جے ایمان نہیں تے حج نہیں، جے ایمان نہیں تے افطاریاں تے سحریاں دے انتظامات دا کوئی فائدہ نہیں۔ اللہ پاک نے ایمان والوں نو مخاطب فرمایا ہے، فرمایا یا ایھا الذین آمنو کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ Oh,
अल्लाह पाक फरमांदे ने ईमान वाले ओ ईमान वालिया नू अल्लाह ने मुखातब फरमाया ते रोजे दा हुकम भी ईमान वालिया नू दित्ता बे ईमान जेड़ा बंदा है ओनू रोजे दा हुक्म कोई नहीं ईमान वाले अनू रोजे दा हुक्म है फरमाई या अय्युहल्लदीना आमनू मुहद्दिसीन ने लिखे के भाई जदों नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सीने पाक दे कोई इस तरह दी आयत नाजल हुंदी जिदे शुरू ते ए अल्फाज हुंदे या अय्युहल्लदीना आमनू ए ईमान वालेओ ए ईमान वालेओ जदों ईमान वालेयां नू मुखातब कीता जांदा किसे आयत अंदर ते नबी पाक सल्लल्लाहु अल्लाह दे सल्लम दे सीने पाक ते आयत नाज़िल होंदी सहाबा इकराम चुकन्ने हो जांदे चुकन्ने को जांदे बे साडे वास्ते कोई हुक्म आया अल्लाह दी तरफों सानू अल्लाह पाक की आर्डर देण वाले ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जुबानों ते फरमाया ए जेड़ा ईमान वालिया नू हुक्म है ए रोजे दा अल्लाह अकबर या अय्युहल्लज़ीना आमनू यानी रोजे दा रमजान दा हुक्म और एदी पाबंदी दा हुक्म सिर्फ और सिर्फ ईमान वालेयां नू सहाबा इकराम फरमांदे ने जदों कोई इस तरह दी आयत नाज़िल हुंदी जिवें जनाजे दे शुरू ते या अय्युहल्लज़ीना आमनू दा लफ़्ज़ लग्या हुंदा ते नबी पाक दी तरफ तवज्जो इंज सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन करदे भाई जिवें इन्हां दे जिस्म इन्हां दे कंधियां ते इन्हां दे सिरां ते परिंदे बैठे ने भाई अगर थोड़ा बहुत हिले इधर उधर देखिया तो ये उड़ जाएंगे अल्लाह अकबर इन्नी तवज्जो दे नाल इन्ने इन्हिमाक दे नाल सहाबा इकराम नबीला सलातु व सलाम दी जुबाने पाक तो इन आयात आयात नु सुनया करदे फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन कबलिकुम लअल्लकुम तत्तकून वैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा हर आर्डर पैगंबर दा ते हर तरह दा अदब सहाबा इकराम पढ़िया करिया करदे जिस तरह सुलह हुदैबिया होई ना ते सुलह हुदैबिया दे मौके ते मुशरिकी ने मक्का दी तरफ जड़ा सफीर बन के आया ना एदा नाम है उरवा सकफी रज़ी अल्लाह ताला अनगो बाद अंदर मुसलमान हो गए ने उन्हां दी तरफ सफीर बन के आए ने हुदैबिया दे मुकाम ते ते नबीला सलातु व सलाम ने सफीर अपना बना के भेजिया सैयदना उस्मान इब्न या सैयदना उस्मान इब्न अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अनगो मक्के वालियां दा सफीर रसूलुल्लाह दे कोल रसूलुल्लाह दा सफीर मक्के वालियां दे कोल ते पता की आंदा है नबी पाक दे कोल रिया सहाबा दे कोल रिया थोड़ी देर अल्लाह दे रसूल दा तर्ज़े अमल सहाबा दे नाल देखिया सहाबा दी मुहब्बत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे नाल देखी के अल्लाह दे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप वुजू फरमांदे ने ते सहाबा इकराम वुजू वाला पानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा डिगन नहीं देंदे अपने नीचे हाथ कर देंदे ने ते अल्लाह दे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा वधिया होया पानी बचिया होया पानी वुजू वाला रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा इंज सहाबा अपने जिस्मा ते मल लैंदे ने ते जे रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक थुक मुबारक सुट देने सहाबा इकराम अगे हाथ कर लेंदे ने अपने जिस्मा ते मान लेंदे ने ए गया जदों वापसी है ना ते जाके वापसी मक्के अंदर गया ते मक्के दे लोगां ने पुछिया यार उरवा तू मुहम्मद कोल गया से मुहम्मद दे सहाबा नु भी तू देखिया है ते कोई मुहम्मद दा साथ छड्डन दी सहाबा दी तरफ कोई चांस नजर आउंदे ने कोई चांस नजर आउंदे ने बे मुहम्मद दा साथ छड़ देंगे इन्हां नूं तरावांगे जे तबका मारीए जरा पैर मारीए ते मुहम्मद दा साथ छोड़ देन ते सैयदना उरवा सकफी रज़ी अल्लाह अन्हु ने जेड़े अल्फाज कहे पता की कहंदे ने कहंदे ने कहे उरवा सकफी कुरैशां नूं जाके कहे उरवा सकफी कुरैशां नूं जाके मैं शाहां दे शाही दरबारां नूं दिठा कहंदे ने ओए
मक्के दे लोको मैं बड़े बड़े बादशाहां दे कोल गया वा, मैं बड़े बड़े बादशाहां दे बड़े बड़े वजीरां नु मिलिया वा, पर जेड़ा अदब मुहम्मद दे सहाबा मुहम्मद दा करदे ने मैं किते भी नहीं वेख्या। कहे उर्वासक भी कुरैशां नु जाके मैं शाहां दे शाही दरबारां नु डिठा, जमाने च इंज दी मिसाली नहीं मिलदी जिवें मैं मुहम्मद दे यारां नु डिठा। गिरन कतरे वजू दे, गिरन कतरे वजू दे, ओ पाज पाज के पकड़न, गिरन कतरे वजू दे, ओ नस नस के पकड़न, मुहब्बत नाल मल दे, रुख सारां नु डिठा। अल्लाह पाक ने फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी हर बात सहाबा इकराम बड़े गौर और खौफ दे नाल सुन दे, लेकिन जदों कोई इस तरह दा हुक्म आउंदा या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन कबलिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ए ईमान वालेओ तुहाडे ते रमजान दे रोजे फर्ज ने, जिवें तो तुहाडे तो पहला उम्मता ते रोजे फर्ज सन, ताकि तुसी मुत्तकी बन जाओ अल्लाह तो डरन वाले बन। अल्लाह अकबर। अल्लाह रोजे दे नाल बंदे दे दिल अंदर अल्लाह दा तकवा पैदा हुंदा है। अल्लाह अकबर। अल्लाह वेखो ना असी हज करिए ते हज करदियां करदियां हो सकता है इत्थों साडे नाल ग्रुप दी शक्ल अंदर कोई ना जाए, लेकिन उत्थे जाके कई लोग मिल पैंदे ने, यार ए मेरे इलाके दा, मेरे शहर दा, मेरे महल्ले दा, यार ए ते जेड़ा इलाका तू दसना ना पिया ए ते मेरे नानकियां दा इलाका है, मेरे दादकियां दा इलाका, यानी कोई ना कोई जनाबे आली बंदा मिल ही पैंदा और वह हज उमरा करदा वेख लैंदा। जे ज़कात देवे ना ते यार जे तू किसे नू ना भी पता लग रोजे दा या तेरे रब नू पता रोजे दा भाई मेरे बंदे ने रोजा रखिया। इसे वास्ते अल्लाह पाक ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन कबलिकुम लअल्लकुम तत्तकून। फरमाया लोगो अल्लाह दा डर है वे ते रोजा है वे, अल्लाह दा डर है वे ते रोजा है। वेखो आज यार कैसी बात है, लोग अच्छे भले हट्टे खट्टे सेहतमंद तंदुरुस्त लेकिन रोजा नहीं रखते। रोजा रखते ही कोई नहीं, रोजे की परवाह ही कोई नहीं। हालांकि पूछो कोई दूर बाईद बात नहीं, बल्कि थोड़ी देर पहला बुजुर्गों को पूछो लोग हल भी चलांदे रोजे रख के, फले गांदे रोजे रख के, बड़े बड़े काम करदे गर्मी दी शिद्दत अंदर रोजे रख के, लेकिन इत्थों पता ये चलिया रोजा जेड़ा ना ओ ईमान दी ताकत नाल रखिया जांदा, जिस्म दी ताकत नाल नहीं। जेड़ा रोज़ है ना दुनिया कैनात दे लोको ए जिस्म दे ताकत दे नाल नहीं बल्कि ईमान दी ताकत नाल रखिया जांदा है। इसे वास्ते अल्लाह पाक ने ईमान वालियां नूं मुखातब फरमाया है, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए ईमान वालो कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन कबलिकुम। ते इनाम की है आखिर रमजान दा मगीना मेहमान ना ते मेहमान आने वाला कोई जनाबे अली इनाम लेके आंदा,
कोई ना कोई गिफ्ट लेके आंदा है। इना जेड़ा मेहमान है ना आने वाला जिदे कोल आंदा ओदे वास्ते कुछ ना कुछ लेके आंदा है, गिफ्ट लेके आंदा है। ते रमजान भी मेहमान है, ऐसा मेहमान है कि जिसके बारे अल्लाह ताला ने फरमाया रमजान ऐसा मेहमान है जेड़ा एवे चंद दिनों का मेहमान है। गिनती दे दिन है जेड़ा आया है, ए मेहमान आया है, ए दी कदर करना, मेहमान दी कदर करना लोगां दा हक के लोगां ते फर्ज है। ते आओ लोगो मेहमान आया ते लेके की आया, ए मेहमान आया रहमत लेके आया, ए मेहमान आया बख्शिश लेके आया, ए मेहमान आया नजात लेके आया। फिर मेरे नबी दी जुबान नबूवत तो ऐलान होया ऐसे मेहमान दे बारे आ फरमांदे ने मन साम रमजान ईमान व एहतिसाबा गफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बेगी। आपने फरमाया दुनिया कायनात दे लोगो जेड़ा बंदा रमजान दे रोजे रखदा है फिर सारे रोजे रखदा है पाबंदी दे नाल रखदा है। हां अगर कोई शरी उजर ना होए, अलबत्ता अगर कोई शरी उजर आ जाए, तू बीमार हो जाए, तेरी हिम्मत साथ छोड़ देवे, तू रोजा ना रख सके, अगर तू सफर अंदर होवे, तेरे सफर दी मुश्किलात इस कदर ज्यादा ने भाई तू रोजा ना रख सके, तेरे ते कोई पाबंदी नहीं, तेरे इस्लाम ने इजाजत दीती है। इस्लाम एक एतदाल पसंद दीन है, अपने मानने वालियां ते मुश्किल पैदा नहीं करता। हाँ अगर तेरे कोई शरी उजर है तू रोजा छड़ दे, लेकिन अगर तेरे कोई शरी उजर मौजूद कोई नहीं तू रोजा नहीं छड़ सकता। जे रखेगा ना ते सारी कायनात इमाम ते मेरे पीरो मुर्शिद मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। आप फरमाते ने मन साम रमजान ईमान व एहतिसाबा गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बेगी। आप फरमाते ने जेड़ा बंदा रमजान दे रोजे रखदा है अल्लाह पाक इनाम दे अंदर इनाम अंदर जेड़ा बंदा रमजान दे रोजे रखदा है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है अल्लाह इनाम दे अंदर इनाम अंदर खुश हो के अपने बंदे खुश हो के मेरा रब जिंदगी दे पिछले सारे गुनाह माफ कर देंदा है। ऐडा खुश हुंदा मेरा रब रोजियां दी वजह तो रमजान दी कदर दी वजह तो भई फरमाया जेड़ा भी रोजे रखदा रमजान दे फरमाया अल्लाह ऐडा खुश हुंदा भई खुशी अंदर आके मेरा रब ऐलान करदा ते फिर ऐलान मेरे नबी दी जुबान नबूवत तो करवाया। ओ दुनिया कायनात दे लोगो जेड़ी जुबान अंदर मेरे पैगंबर दी जुबान अंदर शक कोई नहीं ला रैब जुबान बे जुबान नबुव्वत वाली जुबान तो ऐलान करवाया मेरे रब ने फरमाया मन कामा रमजान ईमान व एहतिसाबा गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बे। फरमाया लोगो जेड़े बंदे ने रोजे रखे रमजान दे अपने रब नु राजी करन वास्ते मकसद ए होए कि मेरा रब राजी हो जाए, मकसद ए ना होए के लोग कहणगे यार किड्डा चंगा बंदा है, मकसद ए ना होवे भई लोग कहणगे यार इने सारे रोजे रखे ने, ना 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 ओ लोगां दी गल ज़हन अंदर ना आए, लोगां दी रज़ा मंदी मकसूद ना होए, बल्कि अपने रब नु राजी करन दी नीयत नाल इने सारे रोजे रखे ने। फरमाया मैं रब ने अपनी रहमत दे जलाल अंदर आके एदी जिंदगी दे पिछले सारे गुनाह माफ कर दिते ने। मन का मन साम रमजाना ईमान व एहतिसाबा गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बेगी। पिछले सारे गुनाह माफ कर दिते ने फिर मेरे रब नाराज किन्ना हुंदा है जे रोजा ना रखिए। मेरे ते तेरे पीरो मुर्शद हजरत मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है आमिना दे लाल दी जुबान नबूवत तो निकले अल्फाज मेरे दिल ते
नक्श कर जाए। पैगंबर ने फरमाया दुनिया कायनात दे लोको जेड़ा बंदा रोजे सारे रखे रमजान दे अल्लाह जिंदगी दे सारे गुनाह माफ कर देवे ते मेरे नबी ने फरमाया जेड़ा जान बुझ के एक रोजा छड़ देवे यार मैं दसा रोजियां दियां गल्ला नहीं पिया करदा मैं पांच रोजियां दियां गल्ला नहीं पिया करदा मैं अद्धे महीने दियां गल्ला नहीं पिया करदा ओ तू ते फटाफट कह देना ना हां शुक्र है अल्लाह दा मैं जुमे दा रखिया सी ओ जुमे दा कोई फर्ज है भाई तू जुमे दा रखिया सी तेरे नबी ने तेरे ते सारे रोजे फर्ज कीते ने तू जुमे दा रखिया बड़ा मार का मार दिता तू जुमे दा रख के सुन ले मैं दसा पंजा पंद्रह बीया रोजियां दी गल नहीं पिया करदा मेरे ते तेरे मुर्शद पाक ने मुहम्मद करीम ने जिदा कलमा पढ़िया ओ यार जिदा कलमा पढ़िए ना फिर ओदी गल भी मन्नी दी है नबी पाक ने फरमाया के जिन्ने जान बुझ के एक रोजा छोड़ दिता रमजान एक एक रोजा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिन्ने जान बुझ के छड़ दिता रसूल रहमत ने की फरमाया लोगो गौर करना आमिना दे लाल फरमांदे ने जिन्ने जान बुझ के एक रोजा छड़या है सारी कायनात इमाम मुहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया वो एक रोजे दे बदले बाकी आपकी सारी जिंदगी फिर रोजे ही रखदा रवे नागा भी ना करे सारी जिंदगी रोजे रखे नबी पाक ने फरमाया उस रमजान दे छड़े हुए एक रोजे दा भी कफारा अदा नहीं कर सकता अल्लाह अकबर एक रोजा रमजान दा जान बुझ के छड़न वाला मुआफ करन दी नीयत नाल फिर बाकी सारी उम्र रोजे रखे नबी पाक ने फरमाया नहीं मुआफ का हो सकती ओ नौ दा एक रोजा मुआफ नहीं हो सकता फरमाया ए बड़िया शाना वाला दिन ने लोगो इन्हां दिनां दी भी कदर करो इन्हां रातां दी भी कदर करो फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून फरमाया दुनिया कायनात दे लोगो तुहाडे ते रमजान दे रोजे फर्ज कर दिते गए ने जिवें तुहाडे तो पहला लोगां ते फर्ज कीते गए सन ताकि तुहाडे दिल अंदर अल्लाह दा डर पैदा हो जाए ते मेरे ते तेरे पीरो मुर्शद आमिना दे लाल सारी कायनात दे सरदार जब जुबां पर मोहम्मद का नाम आ गया जब जुबां पर मोहम्मद का नाम आ गया आसमां से दुरूदो सलाम आ गया जब जुबां पर मोहम्मद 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 जब जुबां पर मोहम्मद का नाम आ गया आसमां से दुरूदो सलाम आ गया होंठ खोले तो रहमत बरसने लगी होंठ खोले तो रहमत बरसने लगी जब वो बोले तो रब का कुरान आ गया फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून आमिना दे लाल सारी कायनात दे सरदार ते तेरे ते मेरे मुर्शिद पाक हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नबी पाक फरमांदे ने नबी ला सलातु वसलाम ने फरमाया आ फरमांदे ने मिन्नू एक पहाड़ दे करीब ले जाया गया नबी पाक ने फरमाया मिन्नू एक पहाड़ दे करीब ले जाया गया सुनो गौर करो फरमाया मिन्नू एक पहाड़ दे करीब ले जाया गया रसूलुल्लाह ने फरमाया
पहाड़ बड़ा उच्चा सी, मैनू फरिश्ता कहन लगा अल्लाह दे रसूल जी इस पहाड़ दे उत्ते चढ़ जाओ। मैं आखिया मैं किवें चढ़ा, इन्नी बुलंदी है मैं नहीं जा सकता उपर। फरमांदे ने अल्लाह दे रसूल जी उपर पहुंचाना साडा काम है, तुसी कोशिश करो। नबी पाक फरमांदे ने मैं पहाड़ ते चढ़ना शुरू कर दिता। अल्लाह दे रसूल फरमांदे ने ये फरिश्तिया ने मैनू नाल पहाड़ दी बुलंदी ते लै गए। जो मैं उत्ते चला गया आखिर ते उपर चोटी ते चला गया ना, ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने पहाड़ दी पिछले पासों पहाड़ दी पिछली साइड तो अल्लाह दे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इंज चीखां दी आवाज आउंदी पई सी। नबी पाक ने फरमाया जिवें कुत्ते भौंकदे पए ने एवें एवें दीआं गलत गलत आवाजां आउंदीआं पईआं। ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने मैं हैरान हो शशदर रह गया, मैं बड़ा परेशान होया। ते मैं फरिश्ते कोलो पुछिया यार कित्थे लै आ, इह किन्नां लोकां दीआं आवाजां ने, इह कौन ने जेड़े चिल्ला रहे ने, एक कौन ने जेड़े एवें जानवरां दीआं तरह आवाजा कढ़दे पए ने। ते मैनूं फरिश्ते ने दस्सिया अल्लाह दे रसूल जी ए है ते तुहाडी उम्मत ही है, पर ओ लोग ने जिन्हां दी जिंदगी अंदर रमजान आउंदा ते रमजान दी कदर ही ना करदे, एवें बाकी दिनां दी तरह गुजार देंदे, रोजे नहीं सां रखदे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्हां दीआं वराछां जिहड़ियां ने ना, आपने फरमाया इन्हां दीआं वराछां इंज कैंचियां दे नाल कटियां जा रहियां ने। आप फरमांदे ने मेरी उम्मत दे लोगो रमजान दी कदर कर लो, रमजान दी बेकदरी करन दा बड़ा वड्डा गुनाह है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। फरमाया ए ईमान वाले रोजे दा मकसद ए वे भी तुसी अपने रब तो डर जाओ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाईन मस्जिद नबवी दे अंदर मौजूद ने, सहाबा दे नाल मस्जिद नबवी खचा खच भरी हुई है। रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर ते तशरीफ ले आए। मैं एक दिन पहले भी ये हदीस सुनाई है, रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर ते तशरीफ ले आए। आप दी आदत मुबारक सी भाई आप मिंबर दी तीसरी सीढ़ी ते खड़े होके खुतबा इरशाद फरमांदे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया तो रहलत फरमा गए। आप तो बाद सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाहु अन्हु दा दौरे पाक आया ते सैयदना अबू बकर सिद्दीक दूसरी सीढ़ी ते खड़े होके खुतबा इरशाद फरमांदे ते तीसरी सीढ़ी दी तरफ वेख के हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमांदे अबू बकर तेरी इन्नी कितों शान है, तेरा की मुकाम है, तू मुहम्मद दी सीढ़ी ते खड़ा हो जाए। यानी नबी पाक जो तीसरी ते खड़े होंदे सन ते अबू बकर दूसरी ते खड़े होके खुतबा देंदे। ते फिर हजरत उमर दा दौर आया, हजरत उमर पहली ते खड़े हो गए ते पहली ते खड़े होके दूसरी सीढ़ी वाल देख के कहंदे ने उमर भरा तेरी की मजाल है, तू अबू बकर दी जगह ते खड़ा हो जाए। फिर मिंबर ते खुतबा देना फर्ज है ना, इस वास्ते पहली सीढ़ी तो बाद फिर कोई सीढ़ी कोई नहीं। ता उलमाए किराम पहली सीढ़ी ते खड़े हो जांदे ने। वैसे सहाबा इकराम हजरत उमर और उमर तो बाद भी सहाबा पहली सीढ़ी ते खड़े होके खुतबा देंदे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मिंबर ते तशरीफ फरमा, आप मिंबर दी पहली सीढ़ी ते चढ़े खुतबा देने वास्ते ते आपने फरमाया आमीन, दूसरी ते चढ़े नबी पाक ने फिर फरमाया आमीन, तीसरी ते चढ़े ते आपने फिर फरमाया आमीन। सहाबा इकराम फरमांदे ने अल्लाह दे रसूल बड़ी हैरानगी है भाई कोई गल भी नहीं कीती तुसी, कोई दुआ भी नहीं कीती तुसी, आमीन कह दिता अल्लाह दे रसूल जी, क्या अल्लाह दी तरफों कोई नवा हुक्म आया है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ हाँ मेरे को सारे नूरियां फरिश्तियां दा सरदार जिब्राईल आया, उन्हें आके मैनू रुकिया, आके जिब्राईल कहन लगे ए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जेड़ा बंदा
अपने वालदैन नू पालवे बड़ापे अंदर ते अल्लाह दे रसूल जी अपने वालदैन दी इज्जत करके जन्नत ना कमा लवे। फरमाया ओदे ते अल्लाह दी वी लानत, अल्लाह दे फरिश्तियां दी वी लानत, ते मैं जिब्राइल दी वी लानत। फरमाया मैं मुहम्मद ने आखिया आमीन। हाँ उस बंदे ते जेड़ा अपनी जिंदगी अंदर अपने मां प्यो नू पा लवे, अपने वालदैन नू पा लवे, फिर उन्हां दी कदर ना करे। फरमाया मैं आखिया आमीन, मैं मुहम्मद दी वी ओहदे ते लानत। फरमाया दूसरी सीढ़ी ते चढ़िया ते जिब्राइल ने आखिया अल्लाह दे रसूल जी ओ बंदा जिदी जिंदगी अंदर रमजान दे रोजे आ जान, फिर रमजान दे रोजे ना रखे, ओदे ते अल्लाह दी वी लानत, अल्लाह दे फरिश्तियां दी वी लानत, मैं जिब्राइल दी वी लानत। ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं आखिया आमीन, ओदे ते मैं मुहम्मद दी वी लानत। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह माज़ल्लाह। यानी लोगो अगर रखोगे रोजे ते मुकाम ते शान इन है बे जिंदगी दे पिछले गुनाह मुआफ, और अगर ना रखोगे ते शरीयत दा हुक्म भी बड़ा सख्त है। अल्लाह अकबर। रमजान ते रोजे फर्ज ने अल्लाह ताला ने कुरान अंदर फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ए ईमान वालो, ए ईमान दे दावेदारो, तुहाडे ते रमजान दे रोजे फर्ज कीते गए ने जिस तरह तुहाडे तो पहले लोगां दे फर्ज कीते गए सन। जाग दिला रमजान मुबारक फिर सर तेरे ते आया, जाग दिला रमजान मुबारक फिर सर तेरे ते आया, तू की उस दी खिदमत कारण है समान बनाया, साल पिछों तशरीफ ले आया, साल पिछों तशरीफ ले आया, ए रमजान महीना जो नहीं इस दी इज्जत करदा, जो नहीं इस दी इज्जत करदा ओ है बे समझ कमीना, ते मोमिन लई रमजान मुबारक। रमजान मुबारक असल अंदर मोमना वास्ते वे, इसे वास्ते ते अल्लाह ने कुरान अंदर फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, सिर्फ मोमिना नु ईमान वालिया नु मुखातब फरमाया, फरमाया ते मोमिन लई रमजान मुबारक, ते मोमिन लई रमजान मुबारक, ते चन खुशी दा चढ़िया, बेदीना बे समझा दे गर, बेदीना बे समझा दे गर, आन से आपा वड़िया। बेदीना नु की पता है भई ये की है, बेदीना बे समझा दे गर, आन से आपा वड़िया, तन दा रोजा मन दा रोजा ते रोजा दिलों बजानो, आख दा रोजा कान दा रोजा हर चीज दा रोजा है, रोजा आख दा रोजा कान दा रोजा ते रोजा समझ जबानो, ए मोमिन तू रख ले रोजा जो तेनू पहुंचाया, साल पिछों रमजान प्यारा ते नाल नसीबा आया। और अगर कोई बंदा
सुबह खाना खाए फिर शाम नु खाए, ये कहे कि मेरा रोजा नहीं नहीं नहीं, शरीयत ने ये बात कही है कि लोगो रोजा है, तेरे कन दा भी रोजा है, तू गंदी बात ना सुनेगा, ना तू जनाबे आली गाने सुनेगा, ना मुसीकी सुनेगा गंद ना सुनेगा, और तेरी जुबान दा भी रोजा है, ना गंद कहेगा ना गंद बोलेगा ना कोई गलत बात कहेगा, हर चीज दा रोजा है, तेरे कन्ना दा भी रोजा है, तेरे जिस्म दा भी रोजा है, तेरे जनाबे आली अंग अंग दा ठंग ठंग दा रोजा है। और फिर लोगों आज रमजान उल मुबारक दी इब्तदा है, अभी तो मतलब इब्तदा है ना, चंद दिनों तो बाद लोग बाजारा दी सैर करेंगे और जनाबे आली ईद दी शॉपिंग वास्ते निकलेंगे, फिर कोई किसी नु ख्याल नहीं रहेगा कि मैं रोजा रखिया। रोजे दा माना है तकवा, रोजे दा माना है सबर, रोजे दा माना रोक लेना ख्वाहिशात तो रोक लेना। हाँ, एक तो ऐसी चीज है जेड़ी आम दिना अंदर मुसलमान वास्ते हराम है, वो तो हराम है ही है। रोजे दा माना है भाई हलाल चीज भी तेरे नाल तेरे वास्ते हराम है, खाना है हलाल पर तू खा नहीं सकता तेरे ते हराम है, तू अपने रब नु राजी करन वास्ते पूरा महीना गुजारना, खाना है हलाल गोश्त है हलाल दूध पीना है हलाल पर तू दिन टाइम खा नहीं सकता पी नहीं सकता क्योंकि तेरा रोजा है। अल्लाह अकबर, तेरी बीवी तेरे ते हराम है, औरत वास्ते ओदा खामद जेड़ा रोजे दी हालत अंदर ओदे ते हराम है, यानी रमजान अंदर रोजे अंदर हलाल चीजा भी हराम कर दितियां अपने बंदे नु अजमान वास्ते, भई मेरा केड़ा बंदा है जिदे दिल अंदर मेरा सब तो ज्यादा डर और तकवा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह पाक ने कुरान पाक अंदर फरमाया है, फरमाया व मैं यत्तकिल्ला यजअल्लाहु मखराजा व यरज़ुकुहु मिन हैसु ला यहतसिब व मन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बुहु इन्नल्लाहा बालिगु अमरी कद जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़द्रा। अल्लाह पाक ने कुरान पाक अंदर फरमाया है, लोगो रोजे दा मकसद अल्लाह दा डर है, और फरमाया दुनिया कायनात दे लोगो जे तुसी अल्लाह दा डर सही मानिया दे अंदर अपने दिल अंदर पैदा कर लो, अल्लाह पाक एदे तो तुहानू बड़े ही फायदे देंगे, अल्लाह दे डर दे बड़े ही फायदे। और इस आयत के अंदर दो फायदे अल्लाह ताला ने नकल फरमाए ने, फरमाया व मन यत्तकिल्लाहा यजअल लहु मखराजा, जेड़ा बंदा अल्लाह तो डरदा है अल्लाह मुश्किल तो निकलन वास्ते ओदे वास्ते रस्ते बना देंदे, वा मैं यत्तकिल्लाहा और जो डर जाए अल्लाह तो यजअल्लाहु मखराजा, अल्लाह मुश्किलात तो मुसीबतों तो निकलन वास्ते अपने बंदे दे राह कुशादा कर देंदे। और आगे फरमाया वा यरज़ुकुहु मिन हैसु ला यहतसिब, अल्लाह तो डरन दा अल्लाह दा तकवा इख्तियार करन दा दूसरा ए फायदा है, फरमाया व मैं यरज़ुकुहु मिन हैसु ला यहतसिब, तकवे दा दूसरा फायदा ए है अल्लाह अपने बंदे नू उस जगह तो रिजक देंदे ने जिथो बंदे दे वहमो गुमान अंदर भी नहीं हुंदा। अल्लाह अकबर, फरमाया लोगो अल्लाह पाक ने फरमाया है रमजान दे रोजे तुहाडे ते फर्ज ने, तुहाडे तो पहलियां उम्मतां ते भी फर्ज सन, इन्हां दे फर्ज होण दा मकसद अल्लाह दा डर। आओ लोगो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, ओ यारा महीने गुल छरले उड़ान वाले, ओ यारा महीने अपनियां मन मनियां करन वाले, अपनियां मर्जियां करन वाले आ जा, वैसे ते सारी कायनात दे पीर मुर्शिद मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, रमजान होवे या गैर रमजान होवे अल्लाह
आसमाने दुनिया ते आके अपने बंदे नू आवाजा मार देने, है कोई मेरा बंदा जड़ा बे औलाद होवे, मैं आके पिया कहना वा मेरे कोलो मांग लवे मैं दे दिया। है कोई बंदा जरा मुसीबत अंदर फसया होवे, मैं पहले आसमान ते आके कहना वा पिया मेरे कोलो मुश्किलां दा हल मंगे ते सही, मैं देने वास्ते आया बैठा वा। फरमाया है कोई परेशान बंदा जरा परेशानी दा हल चांदा, मैं रब ओदी परेशानी दा हल दे दिया। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप फरमांदे ने या बागी शर्री अक्सर व या बागी खैरी अकबिल, आपने फरमाया ऐ 11 महीने पूरा साल गुनाह ते गुनाह करने वाले हुन रुक जा, अक्सर रुक जा ठहर जा, और ऐ रमजान अंदर और गैर रमजान अंदर नेकियां करने वालों अकबिल, रमजान दा चांद चढ़ गया मजीद नेकियां करो। फरमाया इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला अमलन सालियन फौलाइक युबदिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात व कानल्लाहु गफूरर रहीम। अल्लाह पाक ने फरमाया है जेड़ा बंदा अपने रब तो डर गया, रोजे का असल मकसद की है अल्लाह दा डर, अल्लाह दा डर, अल्लाह दा तकवा, खौफे खुदा अपने दिल अंदर रखना और पैदा करना। फरमाया इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला अमलन सालिहन फौलाइक युबदिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात व कानल्लाहु गफूरर रहीम। अल्लाह पाक ने फरमाया है जेड़ा बंदा अल्लाह तो डर के तौबा कर लेंदा है, 19वां सिपारा सूरत दा नाम सूरत अल फुरकान, फरमाया इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला अमलन सालिहन, जेड़ा बंदा अल्लाह तो डर के तौबा कर लेंदा है ईमान ते पक्का हो जांदा है, فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ, अल्लाह ऐसे बंदे दी जिंदगी दे पिछले सारे गुनाह नेकियां अंदर तब्दील कर देंदे। एक ते ए वेना लोको भाई बंदे ने गुनाह कीता है 10 साल कीता है 20 साल कीता है 30 साल कीता है, अपने रब कोलो माफी मंगी है अल्लाह ने माफ कर दिता है। एक ए है ये भी उदी करम नवाजी, अगर माफ कर दे, अगर अल्लाह माफ कर दे तो उदी मेहरबानी है। लेकिन अल्लाह पाक फरमांदे ने ओ 10 साल की ओ 20 साल की ओ 30 साल की 40 साल की 50 साल की तू 80-90 साल 100 साल दी तेरी उम्र है ते सारी तेरी उम्र गुनाहां अंदर ही गुजरी है, ए जेड़ी औलाद दी वजह तो तू झूठ बोल बोल के रोजी कमांदा रहया है ना, किते सूद खांदा रहया है, किते बेईमानियां करदा रहया है, किते घट तोलदा रहया है, अज बड़ा पेदी उम्र अंदर तेनू ओना ठुड्डा मारे है ओना क्या जा बुढ़िया निकल जा, यार मैं ऐसे ऐसे बदबख्त भी तेरे मुल्के पाकिस्तान दी टेलीविजन ते खबरां दे अंदर वेखे ते सुने ने, जिन्हां ने अपने बाप दे जनाबे आली अपने बाप दे चेहरे ते थप्पड़ मारे ने, ते ऐसे ऐसे बदबख्त भी वेखे जिन्हां अपने वालदां नू घरों कढ़िया, एक इस्लामाबाद दा पिछले दिनां दा वाकिया, उहने अपनी मां नू कतल कर दिता बीवी दी गल मन के। यार अल्लाह पाक ने ओ दुनिया कायनात दे लोको अपनी औलाद पीछे या किसी भी वजह तो सारी सारी जिंदगी गुनाह करन वाले हो, गुनाह करन वाले हो, अगर तुसी अपने रब कोलो सच्चे दिलो तौबा कर लईए ना ते मैनू अपनी अपनी रहमत दावा अपनी रहमत दी अपनी जलालत दी कसम है मैं अपने बंदे नू माफ ना करा। फरमाया मैं अपने बंदे नू माफ ना करा,
ऐसा नहीं हो सकता। इल्ला मन ताबा, रमजान दे रोजियां दा असल मकसद अल्लाह दा डर है। लोगों आओ अल्लाह दे दरबार अंदर आ जाओ, आइंदा तो नेकियां मजीद करन दा वादा करो। जो गलतियां खतावां होईयां ने इन्हां ते माफी मंगो अपने रब को, आइंदा ना करन दा वादा करो अपने रब को। भाई अल्लाह जो हो गया, अल्लाह जो हो गया सो हो गया, अल्लाह जो हो गया गुजर गया, अल्लाह मैं आइंदा नहीं करदा, आइंदा ये गुनाह नहीं करदा मेरे अल्लाह। अल्लाह जिन्ना तो तू नाराज होवे, अल्लाह मैं तेरा बंदा, अल्लाह मैं ते तेरे एक पकड़ दी भी मार नहीं। इन्ना बदशा रब्बी कल शदीद, फरमाया लोगो अल्लाह दी पकड़ बड़ी सख्त, बड़ी सख्त, कितनी को सख्त। सूरह यासीन के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया, भाई अगर कोई बंदा चलदा होए ना, चलदा पिया, चलदा तुरदा जा रहा, फरमाया चलदा पिया बंदा, ते असी ओनू एक जगह ते खड़ा कर दईए, उत्थे चलदिया चलदिया रोक दईए, फरमाया ओदे अंदर इन्नी जुर्रत नहीं भी पीछा मुड़ के वेख सके। नबी पाक दी हर बात अंदर, शरीयत दी हर बात अंदर, कुरान दी हर बात अंदर खैर है, हर बात अंदर। और फिर आज डॉक्टर की वैसे एक रिसर्च है कि रोजा जेड़ा ना कैंसर का बेहतरीन इलाज, जेड़ा बंदा कैंसर का मरीज है ना उन्हें डॉक्टर ने जवाब दे दिता, हस्पताल अंदरों जवाब हो गया, तो साइंसदानों का यह सर्च है कि लोगों अगर बंदा रोजे रखना शुरू कर दे अल्लाह उन्हें शफा दे। कैंसर का इलाज है कैंसर की शफा है रोजा, कुरान दिल की शफा है, रोजा बीमारियों की शफा है। फरमाया शहर रमजान लदी उन्जिल फीहिल कुरआनु हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरकान, कुरान भी हिदायत है, रमजान भी हिदायत है। ऐसा अजीम महीना लोगों अपने दिन गुजारता चला जा रहा है कि जिसके अंदर कुरान नाजिल होया, ऐसा अजीम महीना जिसके अंदर एक ऐसी रात रखी गई जिदी इबादत 83 साल की इबादत नालों बेहतर, यानी लैलतुल कदर की रात है। आओ असी जनाबे अली मजीद इसी तरफ तवज्जो करिए और रमजान उल मुबारक दे रोजिया अपनाइए और अपना मामूल बनाइए। नबी सलातो सलाम और जनाबे अली शरीयत और कुरान दे हर मसले अंदर, हर हुक्म अंदर खैर। और फिर जेड़ा मानदा है अल्लाह पाक ने कुरान पाक अंदर फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुबतिलू अअमालकुम, एक जगह ते फरमाया मैं युतीर रसूल फकद अता अल्लाह, जिन्हें रसूल की इताअत की अल्लाह की इताअत की। एक जगह पे अल्लाह ने फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह, तो साढ़े नबी ने कितना दरस दिता है रमजान के रोजिया, कितना वाद किया रमजान के रोजिया। अगर गल एक ना मनिए, अगर गल एक ना मनिए ते दावे ईमान दे मुहब्बत की जाइए ते इन्हां दावियां दा धोखेबाजी वाले दावे ने। मिसाल के तौर पर मेरा कोई यार है दोस्त है वेली है, मैं कहा यार मैनू तू बड़ा चंगा लगना है, बड़ा यार तू मेरा दोस्त है, ते कोई मैनू काम कवे ते मैं मन्ना ना, गल कवे ते मैं मन्ना ना। मेरा अब्बे ही है मिसाल के तौर पर अज आया नहीं जुमे ते, नहीं तो मैं अब्बे की मौजूदगी ते मेरी गल नहीं करता, अब्बे री ने मैनू हर काम जराबे वाली उंज मैं बड़ा कहा जी मेरे वालिद साहब मेरे अबू जी मेरे फलां फलां मेरे पापा जी मैनू मैनू बड़े चंगे लगते हैं, तो जो कोई काम कह तो मैं आख्या जी मननी मननी कोई नहीं गल। नबी पाक दे नाल मुहब्बत दे दावे हर बंदा मन्ने एक ना, किधर दी मुहब्बत है यार, ऐवे झूठे वादे नहीं, झूठे नारे नहीं, झूठे और फराडिये नारे नहीं। हाँ जेड़ा सही मानिया दे अंदर मन्नेगा
आका दियां जिन्ने अपनाया सुन्नता जन्नत वेच आका जी दे नाल होवेगा। आका दियां जिन्ने अपनाया सुन्नता जन्नत वेच आका दे ओ नाल होवेगा। साथ जिन्नो सोने दा साथ जिन्नो सोने दा नसीब हो गया बड़ा ओदा रुतबा कमाल होवेगा। साथ जिन्नू सोने दा नसीब हो गया बड़ा ओदा रुतबा कमाल होवेगा। आओ सुन्नत रसूल नाल प्यार करिए, आओ सुन्नत रसूल नाल प्यार करिए, प्यार नाल सीना ठंडा ठार करिए, प्यार नाल सीना ठंडा ठार करिए। कौसर दा जाम तेनू मिले पीण नू, कौसर दा जाम तेनू मिले पीण नू, पिलान वाला आमिना दा लाल होवेगा। आखिर दावा या अनिल हमद।